क्या आपने सोचा अगर एक कार में एरोप्लेन का इंजन लगा दे तो इसकी स्पीड कितनी होगी? और तो और एक ट्रेन में जेट इंजन लगा दे तो क्या ये हवाई जहाज की स्पीड से दौड़ सकती है? चलिए जानते हैं। दोस्तों 1965 में फ्रांस में एक ट्रेन बनाई गई थी जिसमें एरोप्लेन का इंजन लगाया गया था, जिसका नाम रखा गया था एरो ट्रेन। और एरोप्लेन के इंजन की मदद से इसकी स्पीड 422 किलोमीटर प्रति घंटा पहुंच गई थी। लेकिन ये एक्सपेरिमेंट पूरी तरह फेल हो गया क्योंकि इसको चलाने के लिए अलग तरह के ट्रैक्स बनाने पड़ते थे, जिससे पुराने ट्रैक्स कोई काम के नहीं रहे। वहीं एक कार में प्लेन का इंजन लगाने का एक्सपेरिमेंट कई बार किया जा चुका है। यहाँ तक कि थ्रस्ट सुपरसोनिक कार में 2 हवाई जहाज के इंजन एक साथ लगाए गए, जिसका एक इंजन 1 लाख हॉर्स पावर की ताकत रखता है। और इतने ताकतवर इंजन की मदद से इस कार ने 1227 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड हासिल कर ली थी। वीडियो पसंद आई, सब्सक्राइब करें।